It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway. It's been a while. I'm late to the party, you already started. I need to find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire start tonight to light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of. Don't let me burn to the ground. I wasted time, these city lights. Hey, what's up guys, it's your boy Shamim15 and you are watching my channel Shamim15 vlog. So भाई welcome back to my another vlog. तो आज का दिन है 5 जनवरी। एक छोटा सा राइड तो बनता है ना, तो आज हम लोग निकल पड़े एक छोटा सा राइड मारने के लिए। आज का वीडियो स्टार्ट हो रहा है एक पेट्रोल पंप से। तो इधर है हम लोगों का लाइन अप, तो देख सकते हो। और हमारे साथ है साबिर भाई और मैं निकला हूँ, और इस तरफ है हमारा इस्माइल भाई। तो ज़्यादा बकबक ना करके सीधे आप लोगों के साथ मिलता हूँ मोटर ब्लॉगिंग सेटअप में रोड पे। तो फाइनली अभी राइड स्टार्ट होने वाला है। उसका राइड स्टार्ट हो रहा है ऐसा कुछ लोकेशन से, एक छोटा सा पंप। भाई चलो। तो सबको हैप्पी न्यू ईयर गाइस। आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बढ़िया रहना, ठीक है। आज 2025 का पहला दिन। हैप्पी न्यू ईयर का मेरे तरफ से सबको शुभकामना है। सब लोग पूरी साल पूरा अच्छे से रहना, ठीक है। तो आज का राइड स्टार्ट हुआ घर से 20 की भी दूर से बोल सकते हो। आज मेरे साथ ज़्यादा बंदे नहीं, सिर्फ साबिर भाई और इस्माइल भाई चल रहे हैं। तो फाइनली राइड का मजा ले रहा हूँ आप। ये रोड मेरे लिए पूरा अननोन है, बट मजा आ रहा है आज चलाने में। रोड देखो, चारों तरफ पेड़ का छाया है। गर्मी भी नहीं लग रहा है इसलिए। और नया साल का पहला दिन तो सब लोग पिकनिक वगैरह करते हैं, और हमारे पास तो राइड करने का भी पैसा नहीं मिल रहा है, तो सिर्फ राइड बनते हैं गाइस। पूरा अननोन रोड है ना, इसलिए तो राइड करके पूरा मजा आ रहेगा। मेरा बाइक पे कब एग्जॉस्ट लग पाऊंगा पता नहीं, अभी तो मेरे पास पैसा नहीं है, बट एग्जॉस्ट का साउंड का मजे कुछ और ही है भाई। आज एंगल भी मालूम नहीं है और हेलमेट मेरे पास नहीं था, तो माइक वगैरह सही से सेट नहीं होगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगा आज। से बाएं तरफ मुड़ लिया हूँ। ओ भाई साउंड देखो, इस टाइम पे बहुत ज़्यादा धूप रहता है गाइस रोड पे, बट ठंड का मौसम है ना, इसलिए धूप भी अच्छा लग रहा है। तो कल 31 नाइट था, तो रात 3 बजे घर आया और 2-3 घंटा सोया बाद कल बहुत ज़्यादा ठंड था गाइस। और मेरा एलर्जी का प्रॉब्लम है और ठंड में बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है सांस वगैरह लेने में, ठीक है। तो इसी वजह से आज थोड़ा दिक्कत हो रहा है। कल बहुत ज़्यादा ठंड लग गया था। तो आप लोग थोड़ा सपोर्ट करते रहो, तो जैसा कि पिछले साल आप लोग थोड़ा सपोर्ट किए थे, तो इस साल भी सपोर्ट करना, ठीक है। और पूरे साल मज़े से रहना।
बहुत अच्छा रोड मिल गया गाइस। अबे कुत्ते, मतलब 20 रास्ते में कुत्ते आ जाते तो बहुत दिक्कत होता गाइस। रास्ते का रिएक्शन देखो, रोड का लेंथ इतना छोटा है ना, भागा नहीं पा रहा हुआ है। कट मर रहे इसमें बहुत अच्छा कट मारा गाइस। हम तीनों को किसी को नहीं पता हम लोग किधर जाएंगे, सिर्फ निकल गए हो। ठीक है, रिएक्शन देखो भाई। भाई साहब नजारा देखो, पेड़ कितना अच्छा लग रहा है इधर। बहुत अच्छा रोड मिल गया गाइस। अगर सुबह में आता है ना मजा आ जाता है। चारों तरफ खेत और सुबह सुबह निकलते तो फॉग वगैरह रहता, मजा आ जाता गाइस। ओ भाई भी सा नहीं टच किया अभी तक। रोड में बहुत ज्यादा ट्रैफिक है। देखो रोड क्रॉस कर रहे थे, एक बार भी इस तरफ नहीं देखा। मैं अभी चल रहा हूँ सबसे आगे। ठीक है, रोड का नज़ारा बहुत ही अच्छा लग रहा है। इस साइड पूरा खाली है बट रोड पूरा लेके चल रहा है। तो भाई के पीछे पीछे चलूंगा क्योंकि रोड तो मेरे को मालूम नहीं, इसलिए निकल गया भाई लोगों के साथ। एक और स्पीड ब्रेकर बट कुछ मार्किंग नहीं। देखो तो अभी इंटर कर चुका हूँ माटिया, श्रीनगर माटिया ग्राम पंचायत ऊपर में लिखा हुआ है। इधर से किस तरफ जाना पड़ेगा? सारे तरफ। चलो अबे साले, तो सडनली हम लोग का प्लान हो गया, हम लोग जाएंगे धन्नकुड़िया। आगे आगे ओ भाई साहब, हम लोग थोड़ा रुक गया था क्योंकि हम तीनों को किसी को रोड वगैरह मालूम नहीं था। तो मैं थोड़ा मैप वगैरह चेक कर लिया, तो इसी वजह से मैं अभी चल रहा हूँ सबसे आगे। भाई साहब एक पुराना ज़माने का घर कितना अच्छा लग रहा है, देखो भाई साहब। इधर तो पूरा सब पुराना ज़माने का घर है गाइस, क्योंकि इधर वो जमींदार वगैरह राजा वगैरह रहता था। देखो कितना खूबसूरत लग रहा है भाई, सकते हो। बहुत ही अच्छा सा एक पिकनिक स्पॉट लगता है। सॉन्ग पे तो कॉपीराइट आ जाएगा गाइस।
आगे चलो आगे चलो। अबे सॉन्ग पे तो कॉपीराइट आ जाएगा बे। तो गाइस मेरा वीडियो पूरा वाइड एंगल में शूट हुआ है रे, गया है पूरा वीडियो रे, मूड पूरा खराब हो गया गाइस आज। अभी इधर एक छोटा सा ये पार्क में आ गया हो, ठीक है। लोकेशन देखो बहुत ही मस्त था लोकेशन, बट गाइस मेरा दुख की बात क्या बोलूँ, एक भी फुटेज में ये सुपर व्यू ऑन नहीं था, तो मेरा हाथ वगैरह कुछ भी नहीं आया गाइस वाइड एंगल में। तो थोड़ा मैनेज कर लेना इस वीडियो को, ठीक है। थोड़ा पैर दिखाना से निकलने का टाइम हो गया, ठीक है। इधर साबिर भाई, इस्माइल भाई, सरदार भाई सपोर्ट चाहिए, ठीक है। इस वीडियो पे तो पूरा गया बोल सकते हो, मेरा तो वीडियो क्या बोलूँ पूरा मूड ही खराब हो गया। तो थोड़ा सा मैनेज कर लो और सपोर्ट करो। तो भाई का मूड बहुत खराब है क्योंकि वीडियो एंगल उतना अच्छा नहीं हुआ, तो हाथ वगैरह कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है ना। नेक्स्ट ब्लॉग अच्छा आएगा, नेक्स्ट ब्लॉग अच्छा आएगा, सपोर्ट करो। तो इसमें सपोर्ट करना, देखो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर चाहिए ना, ठोक दो सब्सक्राइब का बेल आइकन ठोक दो गाइस। गोप्रो ना हर टाइम एक एक प्रॉब्लम लेके आता है, ठीक है। मतलब कभी भी साउंड का प्रॉब्लम, कभी भी एंगल का प्रॉब्लम, तो थोड़ा मैनेज कर लेना। नेक्स्ट ब्लॉग अच्छा आएगा, अच्छा आएगा। तो आने का वीडियो पूरा वाइड एंगल में शूट, पूरा फुटेज गया गाइस। तो अभी इधर से निकलने के टाइम पूरा सुपर व्यू में शूट कर रहे हैं, ठीक है। इसी वजह से वो वाला फुटेज ज़्यादा नहीं यूज़ करूँगा, सिर्फ अभी राइड होने वाला है, ठीक है गाइस। इधर है कोई धानलगुड़िया राजबाड़ी, देख सकते हो धानलगुड़िया राजबाड़ी। ओ भाई ये क्या है, इधर देख सकते हो पुलिस वाला आ गया, इसलिए भाई लोगों को बोला था स्लो करने के लिए उधर। चूतिए भाई साहब बहुत अच्छा रोड मिल गया। तो भाई साहब मैं तो स्पीड ब्रेकर नहीं देखा, यही प्रॉब्लम होता है मेरा। एक तो आगे का ब्रेक भी काम नहीं कर रहे, उसके ऊपर आगे से स्पीड ब्रेकर आ गया। आगे चल रहे इस्माइल भाई और पीछे साबिर भाई आ रहे हैं। साबिर भाई आगे जाओ भाई, ऑटो के अंदर से रिएक्शन देखो। देखो तो गाइस ये वीडियो का लेंथ लगता है बहुत ही लंबा हो गया,
तो इस वीडियो को इधर ही ख़त्म करते हैं, जल्दी मिलते हैं आप लोगों के साथ एक और फिर धमाकेदार वीडियो लेकर। तो आज के लिए इतना ही, चलो बाय बाय गाइस।